फर्स्ट डिवीजन के नाल तां इत्थे बहुत ज़्यादा मैं तां इह दसण लग्गा फर्स्ट डिवीजन तां साडे लई कुछ भी गल नहीं है जी। सरकारी कन्या स्कूल दे हुण हुण विद्यार्थियों नूं कीता गया सन्मानित। स्थानक शहर विच स्थित सरकारी सीनियर सैकेंडरी कन्या स्कूल दा 12वीं दा नतीजा शानदार रहा। अज स्कूल दा नाम रोशन करन वालियां सारी विद्यार्थियां नूं डीईओ मोहाली हिम्मत सिंह ने सन्मानित कीता। इस मौके स्कूल प्रिंसीपल चरणजीत कौर अते मैनेजमेंट कमेटी दे मैंबर बहादुर सिंह ओके भी मौजूद रहे। इस मौके डीईओ हिम्मत सिंह ने दस्या कि सरकारी कन्या स्कूल दे तीनों वर्गों विच चंगे अंक लियाउण वालियां विद्यार्थियां नूं सन्मानित कीता गया। उन्होंने कहा कि इस बारी उन्होंने बेहद खुशी है कि सकत्र कृष्ण कुमार जी की कोशिश और पंजाब सरकार की मेहनत सदका मोहाली जिले का पहली बार इन्ना वधिया नतीजा रहा। उन्होंने दस्या कि जिला मोहाली विचों इस बार 90 तो 100 फीसदी अंक 310 बच्चे ने हासिल किए, 80 तो 90 फीसदी अंक 1062 बच्चे ने, 70 तो 80 फीसदी अंक 1661 बच्चों ने हासिल किए। उन्होंने दस्या कि जिला मोहाली विच लॉकडाउन दौरान प्राइवेट स्कूल छड़ के 5168 बच्चे सरकारी स्कूल विच एडमिशन करवा चुके हैं, क्योंकि हुण सरकारी स्कूल भी तरक्की दे रहा ते हैं। उन्होंने कहा कि जो बच्चे प्राइवेट स्कूल छड़ के सरकारी स्कूल विच दाखला लेना चाहते हैं वह साडे नाल संपर्क कर सकते हैं, असीं उन्होंने नज़दीक के सरकारी स्कूल विच दाखिल करवावांगे। उन्होंने दस्या कि फीस के मुद्दे नूं लैके काफ़ी शिकायतां उन्होंने कोल आईयां हन, लेकिन हुण मानयोग अदालत दे फैसले तो बाद ही कोह कुछ कह सकते हैं, क्योंकि अदालत दे फैसले नूं ही सब नूं मनना पैंदा है। डीईओ ने कहा कि जिन्हां बच्चियां दा नाम प्राइवेट स्कूल वालों कट्टिया जा रहा है जां ऑनलाइन क्लासां वालों प्राइवेट स्कूल उन्हां नूं निकालदे हन तां ओह उसकी जांच करदे हन ਅਤੇ ਉਸ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਦੀ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਉਸੇ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿੱਚ 8 ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ 5100 ਰੁਪਏ ਦੇ ਸਰਕਾਰੀ ਘੋਸ਼ਣਾ ਦਾ ਇਨਾਮ ਵੀ ਜਿੱਤਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਚਰਨਜੀਤ ਕੌਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਕੂਲ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਇਸ ਵਾਰ ਵੀ 100% ਰਿਹਾ। ਸਕੂਲ ਦੀਆਂ ਵਿਦਿਆਰਥਣਾਂ ਨੇ ਸਕੂਲ ਦਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ। ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਡੀਈਓ ਦਫ਼ਤਰ ਵੱਲੋਂ ਗੁਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਰਹੇ। ਪੰਜਾਬ ਸਕੂਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਬੋਰਡ ਦੇ 10ਵੇਂ ਅਤੇ 12ਵੀਂ ਦੇ ਨਤੀਜੇ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਲਹਿਰ ਜੋ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ, ਇਸ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਅੱਜ ਡੀਓ ਹਿੰਮਤ ਸਿੰਘ ਮੋਹਾਲੀ ਜੋ ਗਰਲਸ ਸਕੂਲ ਹੈ ਕੁਰਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੱਛੇ ਨੰਬਰ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਸਕੂਲ ਦਾ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਨਾਮ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ। ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਡੀਓ ਹਿੰਮਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਲ ਅਤੇ ਸਕੂਲ ਦੀ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਮੈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਲਾਸ਼ੇਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਸਰ ਕੁਰਾਲੀ ਪਹੁੰਚੇ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਖਾਤਰ ਪਹੁੰਚੇ ਹੈ ਜੀ? ਸਰ ਕੁਰਾਲੀ ਦੇ ਬੱਚੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਤਿੰਨਾਂ ਸਟਰੀਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਛੇ ਨੰਬਰ ਲੈ ਕੇ ਗਏ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਨ ਆਏ ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਚੰਗਾ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ, ਉਹ ਮੋਟੀਵੇਟ ਹੋ ਸਕਣ, ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਇਹੋ ਚਾਹੁਣ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਹੋਈਏ ਔਰ ਅੱਛੇ ਨੰਬਰ ਲਈਏ। ਸਰ ਮੋਹਾਲੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਬੱਚੇ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਫਸਟ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਨਾਲ ਪਾਸ ਹੋਏ ਹੈ ਜੀ? ਸਰ ਫਸਟ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਦੱਸਣ ਲੱਗਿਆ ਫਸਟ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਤਾਂ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਲਈ ਕੁਛ ਵੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। 90 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 100 ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 310 ਬੱਚੇ ਹੈ ਜੀ, 7.5% ਬਣਦਾ ਟੋਟਲ, ਅਤੇ 80 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 90 ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ 1062 ਬੱਚੇ, 1062 ਬੱਚੇ ਹੈ, 25% ਬਣਦਾ ਜੀ, ਅਤੇ 70 ਤੋਂ 80% ਤੱਕ 1661 ਬੱਚੇ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ 40% ਬਣਦਾ, 60 ਤੋਂ 70 ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਫਸਟ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦੀ ਉਹ 867 ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ 21% ਬਣਦਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਡਾਟਾ ਹੈਗਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਦਰਸਾ ਸਕਦਾ। ਸਰ ਲੋਕਡਾਊਨ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਰ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਫੀਸ ਮੰਗ ਰਹੇ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿੰਨੇ ਬੱਚੇ ਹੈ ਸਰ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲਾਂ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਲੈ ਚੁੱਕੇ ਹੋ? ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਬੱਚੇ ਐਤਕੀ ਲੋਕਡਾਊਨ ਹੁੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਵੀ ਟੀਚਰ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਸਦਕਾ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਕਾਫੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਏ ਵੀ ਸੀ ਉੱਧਰੋਂ, 5168 ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲ ਤੋਂ ਗੌਰਮੈਂਟ ਸਕੂਲ 'ਚ ਆਏ ਜੀ। ਜੇ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 19-20 'ਚ 41,406 ਸਟਰੈਂਥ ਸੀ, ਉਹ ਵੱਧ ਕੇ ਤਕਰੀਬਨ 49,958 ਤਕਰੀਬਨ ਕਿਹਾ ਐਗਜੈਕਟ ਹੈ 49,958 ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ 21% ਬਣਦਾ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਵਰਣਨ ਜੋ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ, ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 13% ਐਨਰੋਲਮੈਂਟ ਵਧੀ ਹੈ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਐਵਰੇਜ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਮੋਹਾਲੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਲੀਡ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲ ਤੋਂ ਬੱਚੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹੈ। 21% ਅਨਰੋਲਮੈਂਟ ਦਾ ਵਧਣਾ ਸਾਡੇ ਆਨਰੇਬਲ ਸ਼੍ਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਕੁਮਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਥੱਲੇ ਔਰ ਟੀਚਰਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਸਦਕਾ ਇਹ ਅਨਰੋਲਮੈਂਟ ਵਧੀ ਹੈ, ਜੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗਿਆ ਸਮਾਰਟ ਸਕੂਲ ਬਣਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ
उन्हां दी बदौलत वध तो वध पब्लिक दे विच इंप्रैशन गया, वह वध तो वध बच्चे सरकारी स्कूलों विच आ रहे हैं। सर हुण भी कुछ बच्चे इहो जिहे जिहड़े आउणा चाहुंदे ने लेकिन स्कूल उहनां नूं स्कूल लीविंग सर्टिफिकेट नहीं दे रहे फीसां दा नाम ले के। देखो जी इहदा है ही चल रहा है, बच्चे असीं फिर उन्होंने छोड़ दित्ती है कि असीं वेख लैणा कि ई पंजाब ते नौ बोलदा बच्चा आउणा चाहुंदा है ते उन्हां दे कोल फीसां वह एरियर मंग रहे हैं, असीं बच्चे दाखिल कर रहे हैं, असीं बच्चे नूं परेशानी नहीं आउण दिंदे। जे वह नौवीं चो दसवीं आना चाहता है जै ग्यारहवीं तो बारहवीं आना चाहता है वैलकम आवे। सर जे कोई बच्चा स्कूल चेंज करना चाहता है वो तो सर्टिफिकेट लिखा दूसरे प्राइवेट स्कूल तो लेने की जरूरत नहीं है जी? सर जरूरत तो अगे जाके देखो हाईएसट अथॉरिटी से यह तो फैसला लैन की है, फिलहाल असी ई पंजाब से देख लें साड़ी सैटिस्फैक्शन है कि ग्यारहवीं बच्चा पढ़ता है वह बारहवीं होना चाहता है। ई पंजाब तो अभी जाके देख लिया वह डाटा कि हाँ ग्यारहवीं तो बारहवीं वह पास होकर पढ़ रहा है, असी दाखिल कर लिया। सर जी प्राइवेट स्कूलों के खिलाफ है जिस तरह हम पेरेंट्स आवाज़ चक रहे हैं तो माननीय अदालत वालों फैसला लिता गया भी जी फीस के नाल एडमिशन फीस भी लिखी जाए, किन्ने शिकायतें सर थोड़े को आ चुकी हैं जी? सर इस डिसीजन होने तो पहला तो साढ़े को शिकायत आई जिमें ट्यूशन फीस ही असी कहा भी लै सकोगे तुम, जो हाईकोर्ट माणयोग हाईकोर्ट का फैसला आया उस तो बाद फिर असी उस मामले में नहीं बोल सकेंगे क्योंकि हाईकोर्ट का फैसला है उस असी साड़ी कोई इनवॉल्वमेंट नहीं हो सकती। सर एक पासे कैप्टन साहब बार बार लाइव अपने व्यू के दौरान कह रहे हैं कि कोई स्कूल बच्चे नू जो उन्होंने ग्रुप्स ने जो स्टडी तो वांझा नहीं रख सकता जी, लेकिन अज भी बहुत सारे स्कूल इस तरह के जिन्होंने अपने ग्रुपां दे विच बच्चों को कट रखा। सर तुसी प्राइवेट स्कूल की गल करते गवर्नमेंट की? प्राइवेट जी, प्राइवेट स्कूल ने देखो वो जो प्राइवेट स्कूल तो निकल रहे असं दाखिल कर रहे नहीं जिस तरह उन्होंने क्लासा लग रही ने लेकिन बच्चों फीसा करके अपने ग्रुप्स के कोई स्टडी मटीरियल नहीं प्रोवाइड कर रहे जी, उन्होंने लिए की एक्शन किए जा रहे हैं? सर वो असी इनकुआरियाँ कर रहे बैठे देख रहे हैं उन्होंने लिए असी रोज़ इनकुआरियाँ दो या तीन चार इनकुआरियाँ इस चीज़ दी करते हैं भी की गल है भी तुम फिर जो इनकुआरी करते हैं कुछ बच्चे नहीं उन्होंने उस थोड़े समय लिए सस्पेंड किए होने थोड़े समय दे रही भी असी ऑनलाइन क्लासा नहीं लाने देनिया ताकि साड़ी फीस आ सके, असी क्या भी ये भी नहीं कम करना है बच्चे का नाम बिल्कुल नहीं कटना ना उन्होंने सस्पेंड करना थोड़ी देर के वास्ते जो ऑनलाइन क्लासा चल दी उन्होंने देनी ही देनी। सस्पेंड करता तो की कार्रवाई स्कूल से की जाऊंगी? सर सस्पेंड करते से दोबारा असी दाखिल करवाने बच्चे कह के भी दोबारा दाखिल करो इन्होंने नहीं कितना कितने मापिया के उत्ते अनसैसरी बर्डन नहीं उस चीज़ को पाया जा रहा प्रेसराइज नहीं उन्होंने किया जा रहा कि बच्चा का स्कूल चो नाम कटा जा रहा उस तो बाद डिपार्टमेंट जो तक कार्रवाई करेगा उस तक महीना दो महीने का टाइम आराम निकल जाएगा? नहीं नहीं इन्नी जल्दी ना दी नाल हो रहा है, साढ़े बकायदा ऑनरेबल मिनिस्टर साहब विजेंद्र सिंगला साहब जी डायरेक्शन से साढ़ा असी जिमें लीगल एडवाइजर लाया हो शिकायत सुनते वाते शिकायत सैल बनाया वा ना दियाँ रीड्रैसल हो रही असी मोस्टली कोशिश साड़ी ये होंगी है कि जेडे बच्चे की कोशिश नाम कटिया गया जो खिलाफ़ कोई एक्शन है जो फीस बारे कहता असी उस समय उन्होंने स्कूल में फोन करते हैं असी फोन पर ही रीड्रैस करा देने जरिए। तो जो कैप्टन साहब ने 5100 रुपये का शगन का वो किया बच्चों के लिए जिन्हें 96% होते हैं अपने जिले के किन्ने बच्चे मेरे को सर यह जे बच्चे जड़े इदा के हैं वो है जी एक तो हैगी है पूनम देवी रामपुर सैणिया तो एक हैगी पूनम राणी करण सिंह की वह भी रामपुर सैणिया तो सर एक दो तीन चार पाँच छे सत्त अठ बच्चे हैं जी मेरे को एक पहली बार एक इतिहास सर्जा गया कि मोहाली जिले का इन्ना वधिया रिजल्ट साड़ी क्वालिटी बहुत वधिया बच्चों के बहुत सारे मेजोरिटी केसर के बच्चों के नंबर एक्सपैक्टेशन तो भी वध ने इस चीज़ की सानू बड़ी खुशी महसूस हुई। कई लोगों का कहना है जी कि जो हुण बोर्ड्स के रिजल्ट्स जेकर कंपेरिजन करिए लास्ट कुछ ईयर तो जिस तरह CBSE ने पंजाब बोर्ड का आपस कंपीटीशन चल रहा उसको लेके ज़्यादा बधाए जाते हैं जो कि जेकर बच्चों आप बेसिकली चैक करिए तो उस बहुत वधिया तो सवाल उठाया मैं थोड़ा एक स्टैंडर्ड दस दिना जो मेनटेन किया पंजाब एजुकेशन बोर्ड देना ऑनरेबल श्री कृष्ण कुमार सर जी हदायतों से CBSE दे विच भावें थ्यूरी विचों एक या दो नंबर लंदा प्रैक्टिकल दे नंबर सारे जुड़ जाते हैं लेकिन पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड का यह जहाँ डिसीजन है जो थ्यूरी विच पास है तो प्रैक्टिकल दे नंबर जुड़ने गए हुण तुसीं कह सकते हो कि पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड का स्टैंडर्ड हाई है या CBSE का हाई है तुसीं आप ही वेख लो एक छोटी जी एग्जाम्पल नूं वेख देख लो सर बहुत वधिया स्कूल का रिजल्ट रहा ਇਹ ਸਕੂਲ ਦੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰੈਪੂਟੇਸ਼ਨ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਚੱਲਦੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਇੱਥੇ ਦਾ 100% ਰਿਜ਼ਲਟ ਰਹਿੰਦਾ ਅਤੇ ਐਤਕੀ ਵੀ ਇਸ ਲੀ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਜੋੜਦੇ ਹੋਏ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ
100% रिजल्ट ही दिता। तो जोड़े कमर्स सब तो पहला साइंस विषय की गल करा 56 बच्चे से मेरे को 25 बच्चे वो 90% तो उपर ने और बाकी 85 तो 90 ने, इस तो थले कोई बच्चे नहीं है। और अमन ने अमनप्रीत कौर ने 96.34% लैके ज़िले के तीजी पोजिशन हासिल की है, तो ब्लॉक में पहली। दूजे नंबर पर कॉमर्स डिपार्टमेंट की साड़ी लड़की है हरमन, उसके 93.33% ने ज़िले के भी तीजे नंबर पर है, तो ब्लॉक के पहले नंबर पर। तीसरी जी सा आती है ह्यूमैनिटीज़ के सूजल लड़की ने टॉप किया अपने स्कूल के 94.6% नंबर ने। और जड़ी नवजीत कौर लड़की है वो 94.4 ने, ये ह्यूमैनिटीज़ की गर्ल्स ने। और इस तो इलावा वोकेशनल डिपार्टमेंट के मेरे को निटिंग ते MOP चल रही है। निटिंग दे विच जड़ी पहले नंबर ते कुड़ी आई है उसका नाम है परनीत कौर, उन्हें 84.4% ले ने। ते दूजे पासे MOP दे विच लड़की है कीर्ति चौहान दे 82.2% नंबर ने। अज सानू इतों कुछ सन्मानित मैंबर जो साढ़े स्कूल मैनेजमेंट कमेटी के अगे भी स्कूल की बढ़ोतरी वास्ते मोटीवेट करते रहते हैं, श्री मेहर सिंह जी और बहादुर सिंह जी, उन्होंने मैं फोन गया वधाइया का, तो कहते भी बच्चों बुलाओ ताकि असी उन्होंने, हालांकि सोशल डिस्टेंसिंग का वो सीगा, फिर भी उन्होंने कहा करोना के असी बच्चों जड़ा बहुत खुशी की गल है, असी बच्चों सन्मानित करना चाहते हैं। मैं DO सर नाल मेरी गल हुई तो DO सर कहते भी मैं भी जरूर इस मौके पहुँचना चाहता, और वो अज आके सानू इत्थे बहुत वड्डी उन्हां दी देन है कि वो अपना टाइम कट के साढ़े को आए ने तो साढ़े बच्चों सन्मानित कर रहे हैं। सर मैं सरकारी कन्या सीनियर सेकेंडरी स्कूल गुलाली विखे पढ़ती हाँ। मैं साइंस स्ट्रीम 96.4% नंबर ले हैं, तो इसका श्रेय मैं अपने स्कूल के टीचर्स और अपने पेरेंट्स को दिनी हूँ। अगे क्या पढ़ना तुसी, अगे क्या करना? अगे मैं एंट्रेंसिस दे के अपनी डॉक्टरी की पढ़ाई विच अगे वधना चाहनी है, एक अच्छे इंस्टीट्यूट विच एडमिशन लेना चाहनी है। सर मेरा नाम परनीत कौर है, सर मैं वोकेशनल स्ट्रीम MOP की स्टूडेंट हाँ एंड मेरे 82.2% मार्क्स। अगे की कर रहे हैं? सर मैं BA ऑनर्स। मेरा कीर्ति चौहान नाम है, मैं वोकेशनल की स्टूडेंट है, मेरे 80.4% मार्क्स है। अगे मैं फैशन डिजाइनिंग का कोर्स करना चाहती हूँ। सियासत तो पार खेडा ते फिल्म जगत दे नाल देश दुनिया दी हर वड्डी खबर दे लई हुणे करो सिंह मीडिया चैनल नु सब्सक्राइब, अते वेबसाइट ते ताजा खबरां देखन दे लई जाओ www.singhmediachannel.com ते।